So good morning, one and all. Actually, I could not able to take your classes because my laptop was not working well. But now it's okay, and right now I'm in college as well. So today is as we have already discussed that in the upcoming class we are going to cover the mixozoan parasites. Okay, so what is mixozoan parasites? Basically, if you see about the mixozoan parasites, these are the obligate parasites of tissue and organic cavities, organ cavities. Okay. So obligate parasites means they essentially needs a host for their proliferation, for their growth. तो इसमें से क्या होते हैं, कुछ जो टिश्यू में टिश्यू को इन्वेड करते हैं और कुछ जो होता है वो सिलोमिक कैविटी यानी कि जो ऑर्गेन के जो कैविटीज होते हैं वहां पे मौजूद है। तो बहुत सारे लोग इसमें समझने की चीज है, मैं थोड़ा और डाउन जाऊंगा। जब हम टिश्यू बोलते हैं यानी कि कोई भी टिश्यू यानी दे नीड अ पर्टिकुलर सेल टू इन्वेड, तो इंट्रा सेल्यूलर मतलब विद इन सेल जो है वो उस सेल को इन्फेक्ट करेंगे, उस सेल के अंदर जाएंगे और फिर प्रोलिफरेशन करते हैं या ग्रोथ करते हैं। और जो कैविटीज होती है, ऑर्गेन कैविटीज होती है या जिसको सिलोमिक कैविटीज बोलते हैं, जैसे पेरिटोनियल कैविटी हो गई जहां पे एम्प्टी स्पेसेस है, ठीक है, स्पेसेस बिटवीन द जो जो एग्स जहां पे बनते हैं, जो सेमिनिफेरस टिब्यूल्स होता है, ठीक है, तो ऐसे एम्प्टी स्पेसेस जो होते हैं उन्हें को सिलोमिक कैविटीज बोलते हैं। तो कुछ पैरासाइट ऐसे कैविटीज का यूज करते हैं टू prevent themselves from the immune barriers. Okay, so they are highly specialized to metazoans. So they are basically single cellular, but they are very specialized to metazoans. यानी कि basically जितने भी metazoans को infect करते हैं, जो जितने भी आपके vertebrates हैं उनको infect करते हैं, वो बहुत ज़्यादा specialized होते हैं. Mixozoans are the large group of parasitic organisms. This is the very huge group. Okay, and it was first discovered by the Zurich in 1825, and till date it is more than 1300 species are discovered. Many are still in vague to differentiate into different taxonomic categories. Unique position because of multicellular spores. अब यहाँ पे क्या होता है कि हम लोग देखेंगे कि basically जो mixozoan है, the life cycle is very interesting. because of two reasons. एक तो पहला है कि these are the very significant pathogen in case of fisheries sector, as well as their biology and life cycles are very complicated. Because this parasite need at different life cycle different hosts. यानी कि a single life cycle consist of invertebrate host also and as well as vertebrate host also, but the phases, the life stages are different within that life cycle. Okay, so recognition of intermediate host in life cycle increased interest in biology. So kyun hai, host range kya kya hai? So basically aap jitne bhi teleost fish dekh lijiye, invertebrates dekh lijiye, ये जो mixozoan parasites हैं, they are so versatile that you can find it anywhere. In case of mammals, in case of teleost, in case of invertebrates, ठीक है? अब ये क्यों important है? Because there are certain parasitic species which liquefy the myofibrillar proteins, ठीक है? Like kudowa, ठीक है? Kudowa क्या करता है? तो myoliquefaction कर देता है किसमें? Octopuses में. Even though हम लोगों में भी देखते हैं कि there are many persons, they feed a lot, but they are not gaining weight. It might be due to the presence of these parasites who utilize all those protein molecules that should be utilized by those hosts. Okay? So frequently they are reported in humans too. Patients are suffering from abdominal pains and diarrhea. So aise bhi जनरली आप लोग जो कोई भी टैप वाटर यूज करते हैं ना, इसमें भी आपको mixozoan आराम से मिल सकता है. सो दिस इज वेरी फ्रीक्वेंट एंड दे हैव अ डाइवर्स ग्रुप ऑफ होस्ट, ठीक है,
Then some species are host specific. This is the Myxobolus cerebralis in salmonids. Host specific होते हैं, जैसे Myxobolus cerebralis, इसको whirling disease भी बोलते हैं. Please write it down. The whirling disease is caused by Myxobolus cerebralis. Earlier it was reported in salmonids, but later on this has been encountered in IMC as well. ठीक है, कतला मृगल. अब whirling disease क्यों बोलते हैं? क्योंकि फिश जो होता है अपने टेल को चेंज करती है, ठीक है, और ये जो पर्टिकुलर पैरासाइट्स है Myxobolus cerebralis, दे इनफैक्ट दे बेसिकली लाइव इन द सेरेबेलम रीजन, ठीक है, और ये सेरेबेलम रीजन जो होता है ना वहां पे इंटरकनेक्टिंग डेप्थ होता है, तो वहां पे इम्यून बैरियर्स, बिकॉज ब्लड ब्रेन बैरियर जिसको हम लोग बोलते हैं, टू प्रिवेंट देमसेल्फ दे रिटेन देयर, ठीक है, तो उनके जो सेरेबेलम रीजन में होता है वहां होता है. तो फिश चेज देयर टेल्स, तो क्या होता है कि वो चेज करते रहते हैं अपने ही टेल को, ठीक है, जैसे हम लोग अनदर केस में हम लोग बोलते हैं कि कुछ चीज, मतलब क्या बोलते हैं, जैसे एक रेबीज यदि एक वायरस हो जाए कुत्ते को, तो हम लोग बोलते हैं पागल हो गया. नहीं, एट द सेम टाइम कि ये जो फिश होता है यदि ये पैरासाइट एक बार इन्फेक्ट कर गई तो ये फिश जो है ना टेल चेंजिंग बिहेवियर शो करेगा बिकॉज ऑफ इरिटेशन इन देयर ब्रेन, ठीक है, तो दे वांट टू गेट रिड ऑफ, और वहां से उनका कनेक्टिंग लिंक क्या होता है, जो नर्व और ब्रेन होते हैं उनके टेल्स तक होता है. आप लोग को याद होगा जो कुछ हार्मोन्स होते हैं यूरोटेंसिन 1, 2, 3, 4, ठीक है, तो ये कहाँ होता है, बेसिकली आपके कॉर्डन जो ज्वाइंट रीजन होता है वहां, तो दे फील समथिंग लाइक इरिटेबल, तो दे जनरली यूज टू चेज देमसेल्व्स, ठीक है, दे वांट टू फीड ऑन इट, अपने ही चेज को वो फीड करना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं उससे गेट रीड होने के लिए कि अपने टेल को चेज करना शुरू कर देते हैं. स्लोली स्लोली व्हाट हैपेंस, क्या होगा, बेसिकली आप या तो इसके बिहेवियर को देख करके पता कर सकते हैं कि इस तरह के पैरासाइट इन्फेक्ट कर रहे हैं, या फिर आप कैसे पता करेंगे, यदि एक मछली बेंट है, और बेंट होते रहने से क्या होता है, आप बेसिक जो वर्टिब्रल कॉलम रीजन होगा ना, तो वहां पे एक डार्क पैच हो जाएगा उनके स्किन के ऊपर में, ठीक है, इससे आपको पता चल जाता है कि ये बेसिकली हो सकता है देयर मे बी चांसेस ऑफ दिस, देयर मे बी चांसेस ऑफ इन्फेक्शन विद दिस पैरासाइट, क्लियर. So a large amount of catch is unmarketable. Even though if a count of Myxospores are higher in a particular host, they liquefy. ठीक है, वो जो जितने भी आपके proteins हैं उनको liquefy कर सकता है. Liquefy करने के बाद क्या होगा? उनको उनका market value कम कर देता है, उनका aesthetic value कम कर देता है, ठीक है ना. Research क्या है इसमें हम लोग नहीं जानेंगे. तो बेसिकली हम लोग Myxozoa फाइलम के बारे में बात करें तो ये दो फाइलम होता है, एक होता है Myxosporia और एक होता है Actinosporia, क्लियर, Myxosporia एंड Actinosporia. तो दो क्लासेस है बेसिकली, अर्लियर ये दो क्लास में बांटे गए थे, लेकिन जो करंट क्लासिफिकेशन है इनके क्या है, जो फाइलम है वो Myxozoa है, और इनको फर्दर दो पार्ट में डिवाइड किया गया, एक है Myxosporia और दूसरा है Malacosporia, क्लियर. Myxosporia में bivalvulata, जो ऑर्डर है ना bivalvulata, बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ टू valves, multivalvulata प्रेजेंस ऑफ मोर देन टू valves, वी विल सी व्हाट आर द valves, व्हाट आर द स्पोरोप्लास्ट, ठीक है. Malacovalvulata, ओके, सो अनदर वन Malacosporia bryozoans हैविंग अ Malacovalvulata, इसको हम लोग bryozoans भी बोलते हैं. तो Malacovalvulata में क्या होता है, फिर उसकी फैमिली Saccosporidae और या bivalvulata या multivalvulata उसका क्लासिफिकेशन. अब यहां पे क्या होता है, bivalvulata टू सेल वाल्व्स या पोलर फिलामेंट्स या पोलर कैप्सूल या थ्री सबऑर्डर, यहां पे आप देखिए कि डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस है, ठीक है, और कैसे किस तरीके से डिवीजन होता है. उससे पहले हम ये कोशिश करेंगे आप लोगों को ये दिखाऊं कि इसमें होता क्या, ये बेसिकली एक Myxozoa है, ठीक है. आप यहां पे गौर करें, ये जो पर्टिकुलर है ये राउंड स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इजंट इट, ये जो पर्टिकुलर आप कैप्सूल रीजन देख रहे हैं ना, ये राउंड जैसा, तो यहाँ पे एक कैप्सूल है और दो कैप्सूल है, इसी को हम लोग पोलर कैप्सूल बोलते हैं, ठीक है.
ये स्पोरोप्लाज्म है, ठीक है, स्पोरोप्लाज्म है, यानी जैसे साइटोप्लाज्म होता है, ये स्पोरोप्लाज्म है। इन्फेक्टिंग इन्फेक्टिविटी जो होती है ना, यही होता है कि ये कैसे इसी को होस्ट में इंसर्ट करना होता है, इस स्पोरोप्लाज्म को, ठीक है। और ये स्पोरोप्लाज्म जब ये चला गया किसी टिश्यू में, फिर जाकर उनका फर्दर लाइफ साइकिल में उनका ग्रोथ होगा या डेवलपमेंट होगा। तो ये पोलर कैप्सूल हो गए। और यहाँ पे जो स्प्रिंग नुमा आप देख रहे हो, ठीक है, स्प्रिंग नुमा जो आप ये देख रहे हो गोल गोल सा, दिस इज द पोलर फिलामेंट। सो दिस वन इज द पोलर कैप्सूल इन विच पोलर फिलामेंट रिटेन्स, ओके, दिस वन इज द स्पोरोप्लाज्म द बिलो पोर्शन ऑफ इट, क्लियर। सो दिस प्रोवाइड द एसेंशियल इनग्रेडियंट्स टू सर्वाइव देमसेल्व्स। और इनका काम क्या होता है, जो स्पोरोप्लाज्म या पोलर कैप्सूल का काम होता है, इन्फेक्टिंग करना, मतलब कैसे किसी टिश्यू को इन्वेड करने का ही काम होता है इनका। दैट दीज पोलर फिलामेंट्स विल हेल्प टू इन्वेड द टिश्यू, एंड वंस द टिश्यू विल बी इन्वेडेड, दिस स्पोरोप्लाज्म विल बी इंजेक्टेड विद दिस, विद द हेल्प ऑफ दिस पोलर फिलामेंट, क्लियर क्लियर। सो देयर आर वेरियस मिक्जोस्पोर्स लाइक मिक्जोबुलस, स्पेरोस्पोरा, एनेगुया, ऑफेरेलस, देयर आर मल्टी, there are various categories of these mixospores, and ये जो classification है, आप ये भी देखिए कि आप हमेशा गौर करेंगे इसमें दो चीजें जरूर रहेंगी, क्या, एक है आपका पोलर कैप्सूल, पोलर फिलामेंट, ठीक है, और स्पोरोप्लाज्म, ये तीन चीज होना ही है। इसका स्ट्रक्चर अलग हो सकता है, लाइक कुदोवा में देखिए, कुदोवा का स्ट्रक्चर कंप्लीटली डिफरेंट है, इट सीम्स लाइक अ स्टार, बट इफ यू सी यू कैन काउंट द पोलर कैप्सूल, दिख रहा है ना सभी को, कैन यू सी 1 2 3 4, विद इन दीज पोलर कैप्सूल द पोलर फिलामेंट्स आर देयर एंड द स्पोरोप्लाज्म, एंड विद इन दीज स्पोरोप्लाज्म दीज पोलर कैप्सूल्स आर सस्पेंडेड, क्लियर है, सबको सुनाई पड़ा है ना भाई, यस सर, ओके। तो आप इसी तरीके से आप कंफ्यूज नहीं होंगे, यदि कभी भी हमको यदि कोई फीस में मतलब ये देखना है, हम उसके कोई भी सेल को, कोई भी ऑर्गेन्स को हम निकालते हैं, ऑर्गेन्स को निकालने के बाद हम उसमें सबसे पहले देखेंगे इफ देयर इज अ अनयूजुअल स्ट्रक्चर इन बिटवीन, यू मस्ट लुक इनटू द पोलर कैप्सूल्स, ओके, हाउ मेनी पोलर कैप्सूल्स आर देयर, इफ देयर इज अ पोलर कैप्सूल इट मस्ट बी अ मिक्रोस्पोर, क्लियर। अब क्या होता है, ये जो मिक्जोस्पोरिया होते हैं ये दो ऑर्डर के होते हैं, एक होता है बायवाल्वुलिडा और दूसरा होता है मल्टीवाल्वुलिडा। अब बायवाल्वुलिडा में क्या होता है कि ये दो टू सेल वाल्व्स होंगे, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपके माइक्रोस्पोरिया और मिक्जोस्पोरिया। माइक्रोस्पोरिया में पोलर कैप्सूल्स जो होते हैं वो एक रहेंगे माइक्रोस्पोर, ठीक है, यहां पे मिक्जोस्पोर में यदि एक से ज्यादा है तो वो मिक्जोस्पोर है, माइक्रोस्पोर में यदि सिंगल सेल वाल्व है माइक्रोस्पोर है, एक से ज्यादा वाल्व है तो मिक्जोस्पोर है। अब फर्दर आप उसमें क्लासिफाई कर सकते हो कि वो बायवाल्वुलिडा है या मल्टीवाल्वुलिडा है, ठीक है। तो ये बायवाल्वुलिडा जो है वो टू सेल वाल्व होंगे, पोलर फिलामेंट्स होगा, और पोलर कैप्सूल्स कितने होंगे, एक से लेकर एक से ज्यादा होगा, ठीक है ना। मल्टीवाल्वुलिडा में कितना सेल वाल्व होंगे, 3 से 7 या 1 से 7 पोलर कैप्सूल होंगे। अब सेल वाल्व्स क्या होता है, ठीक है, वो भी हम लोग देख लेते हैं, सेल वाल्व्स क्या होते हैं, ये देखिए, ये जो आप देख रहे हो ना, ये एक क्या है, एक डिमार्केशन है इन बिटवीन। सो दीज सेपरेट्स, ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो, ये फ्रंट आप सामने से दिख रहे हो, ठीक है, और ये जो हम लोग देख रहे हैं ये साइड व्यू ऑफ दिस मिक्जोस्पोर, और ये साइड व्यू में कैसा दिख रहा है, जैसे कि अखरोट देखे होगा ना सभी, हैव यू सीन दैट अखरोट, तो ये अखरोट का जॉइंट दो होते हैं ना, तो दीज अपीयर्स लाइक जो वॉलनट को अखरोट बोलते हैं हम लोग, ठीक है, जो वॉलनट होता है उसके देखोगे दो वाल्व होते हैं, तो ये दो वाल्व होगा और इसके बीच में डिमार्केशन लाइन कितनी होगी, एक ही होगी ना, तो यहाँ पे दो वाल्व, क्लियर, दो वाल्व पोलर कैप्सूल्स, हाउ मेनी पोलर कैप्सूल्स, जस्ट काउंट ऑन इट, क्लियर। अब इस जो पोलर जो वाल्व है, इस वाल्व में यदि एक है, यानी टोटल यदि
डबल वाल्व है, यदि सिंगल सिंगल पोलर कैप्सूल भी है तो कितने पोलर कैप्सूल होगा, टू पोलर कैप्सूल होगा, isn't it? Got my point. So why it is written over there? If 3 to 7 cell valves are there, it may be कि इसका एक सेल वाल्व में, ठीक है, एक से सात पोलर कैप्सूल होंगे. यानी ये तो हो गया बायवाल्वुलिडा. जब मतलब यदि तीन वाल्व है या चार वाल्व है तो क्या होगा, उसमें से चार डिमार्केशंस आपको दिखेंगे इस तरीके से, ठीक है. क्लियर? नहीं समझ में आएगा तो प्लीज आस्क मी, ठीक है. नेक्स्ट क्लासेस आर क्लास मालाकोस्पोरिया दैट कंसिस्ट ऑफ वन ऑर्डर एंड वन मोर फैमिली. That is the 17 groups of actinosporian stages are recognized. That is the Malacospora tetracapsuloids bryosalmonet. Tetracapsuloids bryosalmonet. Or another one is Buddenbranchia plumptelae. ठीक है, तो ये कुछ चीज है, आपको उतना याद रखने की जरूरत नहीं है. तो बेसिकली है आपको ये चीज देखना है कि microspores है, what is the difference between microspores and microspores? How many microspores are there? So, bivalvulida, multivalvulida. Okay. So, these are the actinospore stage. अब इसके जो life stages होते हैं, ये जो microspores होते हैं, इनके दो stages होते हैं, ठीक है? एक होता है actinospore stage. इसी microspore का पहले earlier में क्या था? जो actinospore stage था और microspore, इनको अलग-अलग species बोला गया था, ठीक है? कि actinospore एक अलग parasite है और microspore अलग parasite है. बाद में ये देखा गया कि ये जो एक्टिनोस्पोर स्टेज है, दिस इज नथिंग बट द लाइफ स्टेज ऑफ दिस मिग्जोस्पोर. यानी ये मिग्जोस्पोर का ही लाइफ स्टेज है जो फर्दर डेवलप होकर के वो मिग्जोस्पोर बनता है. ये चीज क्लियर है ना? क्लियर? अब एक्टिनोस्पोर्स में क्या होता है कि यही पे है, यहां पे बहुत सारे इसके क्लासिफिकेशन है, दिस इज नॉट यूज ऑफ योर्स, बट This one phylogenetic tree. यहाँ पे फ्रेश वाटर मिग्जोस्पोर क्लैड है, ये मिग्जोबोलिडे. दीज आर द, ये जितने भी आप डिमार्केशन देख रहे हैं ब्लू कलर में, ये दीज आर द वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्रुप. मिग्जोबोलिडे, स्फेरोस्पोरा या स्फेरोस्पोरा जो आता है स्फेरोमिक्सा में, ठीक है, मिग्जिडियम, देन क्लोरोमिक्सम लिडिगी. सो दीज ऑल बिलोंग टू फ्रेश वाटर मिग्जोस्पोरिया क्लैड. ओके, एंड अनदर वन इज द मेराइन मिग्जोस्पोरिया क्लैड. दीज आर द सर्टेन इंपॉर्टेंट कैटेगरी लाइक पुदोवा, इंटेरोमिक्सम, पार्विक कैप्सूला, सेराटोमिक्सम सास्ता, मतलब वो सास्ता जनरली सीवास वगैरह सब में होता है, मिग्जीडियम, बर्गनीज और भी बहुत सारे हैं. तो ये सब कुछ इंपॉर्टेंट. अब मॉर्फोलॉजी ऑफ मिग्जोस्पोर देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है. इन्फेक्टिव स्टेज जो होता है इनका कौन सा होता है, ठीक है, इन्फेक्टिव स्टेज कौन सा होगा? तो इन्फेक्टिव स्टेज कंसिस्ट 4 to 16 सेल्स. यानी एक सेल जो होता है वो 4 से लेकर 16 डिवीजन तक होंगे. इसमें कैप्सुलोजेनिक सेल्स होते हैं, पोलर कैप्सूल्स. 2 to 12 वाल्वोजेनिक सेल्स, यानी सेल वाल्व. देखो कैप्सुलोजेनिक सेल्स कितने हो गए, देखिए यहाँ पे 4 से 16 सेल्स कैसे हुए, तो 13, 2, 15, 13, 14, 15 और एक सेल्स. इन्फेक्टिव स्पोरोप्लाज्म 16 हो गया. यदि यहाँ से काउंट करें तो 12, 13, 14, 15, ठीक है, लगभग वही 4 to 16 सेल्स होते हैं. यानी 1 to 13 कैप्सुलोजेनिक सेल्स होंगे, पोलर कैप्सूल्स. 2 to 12 वाल्वोजेनिक सेल्स होते हैं, यानी सेल वाल्व, जिसको हमने बोला था अभी, जैसे 2 वाल्व्स हैं, 3 वाल्व हो सकते हैं, इस तरीके से 12 वाल्व्स तक हो सकते हैं. यानी कि यदि आप जैसे सामने से हम लोग कट करें, जैसे सेब को हम लोग यदि कट करते हैं ना चाकू से, ठीक है, लंबा लंबा ऐसे ऐसा कट कर सकते हैं, तो उस तरीके से आप देखेंगे इसमें कितना डिमार्केशन है, तो 12 डिमार्केशन, यानी 12 सेल वाल्व तक हो सकते हैं. एंड ईच सेल वाल्व मे कंटेन 1 to 13 कैप्सुलोजेनिक सेल्स, ठीक है. और इन्फेक्टिव स्पोरोप्लाज्म क्या होता है, यानी ये जितने भी कैप्सुलोजेनिक सेल्स होंगे, ये 1 से 13 कैप्सुलोजेनिक सेल्स जितने होंगे, उसमें जो स्पोरोप्लाज्म होता है, जो नीचे में जो आपने देखा था, वो पर कैप्सुलोजेनिक सेल्स 1 to 2 सेल्स होंगे. इसमें कोई कंफ्यूजन है जो मैं बता रहा हूं? बहुत इंटरेस्टिंग है. आई डोंट नो इफ एनीबॉडी हैविंग एनी काइंड ऑफ प्रॉब्लम. मैं कोशिश कर रहा हूं कि उसको बहुत साधारण शब्दों में बताऊं. If you have any problem, you please ask. अभी भाल्व समझ में आ गया ना? आया या नहीं आया? सर एक डाउट है कि जो एक शेल वॉल्व होगा उसमें एक ही कैप्सूल होगा, पोलर कैप्सूल?
हाँ एक भी हो सकते हैं और दो भी हो सकता है एक सेल वाल्व में, ठीक है। माइक्रोस्पोर होता है ना उसमें सिंगल सेल होते हैं वो, ठीक है। मिग्जोस्पोर में एक से ज्यादा, मतलब एक वाल्व तो होगा ही, एक वाल्व कहने का क्या मतलब है, टू साइड्स, क्लियर यस सर, यस सर, क्लियर। यस सर। यदि हम तो जो लोग, स्पोरोप्लास्ट हाँ सर, तो स्पोरोप्लास्ट वो तो जो पोलर कैप्सूल्स होंगे वो डिवाइड करेंगे ना स्पोरोप्लास्ट में। अब ये जो पोलर कैप्सूल्स होते हैं, नहीं वो डिवाइड नहीं करता, पोलर कैप्सूल्स का काम होता है टू इंजेक्ट दीज स्पोरोप्लाज्म इनटू सेल। तो ये सस्पेंडेड हो सकते हैं, हो सकता है कि जो स्पोरोप्लाज्म हो, आइदर दीज पोलर कैप्सूल्स आर सस्पेंडेड विद इन दीज स्पोरोप्लाज्म और दीज स्पोरोप्लाज्म आर सेग्रीगेटेड टुगेदर, यानी टोटल कंप्लीट स्पोरोप्लाज्म इंजेक्ट कर देना, दिस इज ए कंप्लीट सेल्यूलर इंटाइटी इंटाइटी, क्लियर। यस सर। हाँ सर तो यहाँ क्योंकि पे जो दिया है 1 to 2 cells infective स्पोरोप्लाज्म, तो सर इसको थोड़ा एक्सप्लेन कहने का कीजिए। क्या मतलब है कि जैसे सपोज 2 to 12 वाल्वोजेनिक सेल्स हो गए, तो वाल्व्स मतलब तो समझ में आ गया, वाल्व्स यस सर, मतलब समझ में आ गया ना, उसमें डिमार्केशन यानी एक बाहर से सेल के ऊपर में जितने तुम डिमार्केशंस देख सको, ठीक है। अब यस सर, ईच वाल्व में जो एक हम लोग उसका निकाले क्रॉस, ठीक है, यस सर, एक निकाले, उसमें क्या होता है, 1 से 13 कैप्सुलोजेनिक सेल्स हो सकते हैं। कैप्सुलोजेनिक सेल्स कहने का मतलब, या कैप्सूल्स जो हम लोगों ने देखा था जिसमें क्या था हमारा, वो पोलर फिलामेंट्स थे, ठीक पोलर, है, यस सर, विद इन दैट। यस सर, तो अब उसमें वो कैप्सूल हो गए, और इस ये जो कैप्सूल्स होंगे, इस कैप्सूल्स में यानी ये जो कैप्सूल सस्पेंडेड होगा, ये कितने स्पोरोप्लाज्म के साथ सस्पेंडेड हो सकता है, हो सकता है कि उसमें स्पोरोप्लाज्म का नंबर एक हो, यानी कि सिंगल स्पोरोप्लाज्म, दैट इज क्या बोलते हैं, इनग्रेव्ड, और उसको बोल लें कि प्रोटेक्टेड बाय मेम्ब्रेन, ठीक है। स्पोरोप्लाज्म जो होता है ना वो भी मेम्ब्रेन से प्रोटेक्टेड होता है, तो या तो एक स्पोरोप्लाज्म होगा या दो स्पोरोप्लाज्म। ओके, नाउ क्लियर, यस सर, ओके। देन दीज सेल वाल्व्स, अब इसमें वही चीज, सारी चीज लिखे हुई, सेल वाल्व्स एडहेयर टुगेदर अलोंग लाइन ऑफ डेहिसेंस। डेहिसेंस कहने का क्या मतलब है कि दैट इज द लाइनिंग बिटवीन द टू सेल वाल्व्स, ओके। सेल वाल्व्स कवर द पोलर कैप्सूल एट एपेक्स, स्पोरोप्लाज्म इज पोस्टीरियर पार्ट ऑफ स्पोर इन बाय, ये सब सारी चीजें हम आप लोग को बता दिए। ये देखिए मिग्जोस्पोर, यू सी दिस इज द इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोपी पिक्चर, सो यू जस्ट सी, यहां पे आप, कोई बता सकता है हाउ मेनी पोलर कैप्सूल कैन यू सी, मैं एक एक करके पूछूंगा अभी, हाउ मेनी पोलर कैप्सूल्स आर देयर, एनी चार वन, सर, हाँ सेट टू, टू, ओके, सभी को टू ही दिख रहे हैं। तो इफ नीचे यू, दिस इज द स्पोरोप्लाज्म, अभी जो इनफेक्टिव स्पोरोप्लाज्म की बात हम लोग कर रहे थे यही स्पोरोप्लाज्म है, यानी यहाँ नंबर ऑफ स्पोरोप्लाज्म इज हाउ मेनी स्पोरोप्लाज्म आर देयर, टू, यदि सिंगल भी हो सकता है, अभी हम लोग बोले ना 1 to 13, तो ये सिंगल भी हो सकता है, यहाँ पे पोलर कैप्सूल्स हो गए, ओके क्लियर, यस ओके अब समझ में आया ना। सो दिस इज द पोलर कैप्सूल एंड पोलर फिलामेंट कोई देख सकता है, सो दीज आर द पोलर फिलामेंट्स, यू जस्ट सी। हेलो, यस, मैं बताता हूँ सर आपको, जो कुछ मेरी जो वाली चल रही है, बैक करता हूँ, ठीक है, अगर कोई एडिटिंग या फिर पब्लिकेशन के लिए, ओके ओके थैंक यू, ओके। देन मिग्जोस्पोर्स, तो आप लोग अब समझ गए, ठीक है। सो यू सी विद द हेल्प ऑफ दिस, यहाँ पे जो आप एक फिलामेंट, एक ग्रुप देख रहे हैं ना,
विद द हेल्प ऑफ दिस ग्रूव बीच पोलर फिलामेंट क्या होता है, ये इरेक्ट होकर के और ये स्पोरोप्लाज्म क्या होता है वो इंजेक्ट कर देता है। नाउ सी नेक्स्ट, अब एक्टिनोस्पोर, अब हम लोगों ने बोला था इसका बेसिकली दो लाइफ सेल्स होते हैं, एक होता है एक्टिनोस्पोर और दूसरा होता है मेगलोस्पोर। देखते हैं हम लोग एक्टिनोस्पोर्स क्या है। देखिए दो लाइफ, देखिए यहाँ पे कंप्लीट आपको डिफरेंशिएशन दिख रहा है। एक मेगलोस्पोर जिसके पास क्या था, पोलर कोट था, ये जो पोलर कैप्सूल्स है आप आउटर कोट देख रहे हैं, ये एक आउटर कोट है, ये एक मेम्ब्रेन है जो आपको मेम्ब्रेन साथ दिख रहा है, ठीक है। बट इन केस ऑफ एक्टिनोस्पोर में जब आप देखें तो आपको यहाँ पे ये कंप्लीटली क्या होता है, ये स्पोरोप्लाज्म देखिए बिल्कुल ऑन एट द टिप ऑफ दिस पोलर कैप्सूल यू कैन सी, क्योंकि ये क्या करते हैं, ये इजीली विद द हेल्प ऑफ दिस पोलर फिलामेंट दे कैन इंजेक्ट इंजेक्ट दिस स्पोरोप्लाज्म इनटू अ इनवर्टिब्रेट होस्ट, ठीक है, एक्टिनोस्पोर स्टेज। And these are so small that can easily cross any cell barrier. ठीक है, लाइफ साइकिल देखते हैं होता क्या है। अब देखिए यहाँ पे इसका लाइफ साइकिल देखिए, लाइफ साइकिल ऑफ मिग्जो बोला सेरिब्रेलिस, हम लोग जिसकी जिसको होल्डिंग डिजीज बोलते हैं, इसका दो होता है, एक तो वर्टिब्रेट होस्ट होगा और दूसरा होगा इनवर्टिब्रेट होस्ट। वर्टिब्रेट होस्ट तो जो मिग्जोस्पोर है, ये मिग्जोस्पोर क्या करता है, ये मिग्जोस्पोर, ये एक्टिनोस्पोर इज द इन्फेक्टिव स्टेज ऑफ दिस फिश, दिस एक्टिनोस्पोर विल इन्फेक्ट द फिश, दे विल गेट मैच्योर विद इन दिस बॉडी कैविटी ऑफ दिस फिशेस, देन आफ्टर द मैच्योरिंग मैच्योरेशन दे रिलीज फ्रॉम इट एंड अगेन दे इन्फेक्ट दिस इनवर्टिब्रेट होस्ट वेयर दे transformed into actinospore stage. Actinospore stage, why? Because this becomes so small, so that they can cross the transmembrane cell barriers. Okay. Then see. So these are the different developmental stages. So there are three phases in the development. These are called the zygogony, gametogony, sporogony. So what happens in zygogony, gametogony? So I will not discuss it. Simply I will discuss this intraoligochete development. So basically, inka jo invertebrate host hota hai, wo hote kya hai? Wo basically ek oligochete worm hota hai. ठीक है? Oligochete worm का कहने का क्या मतलब है? Can anyone have seen these oligochete worms? कभी स्लज वर्म तुम लोगों ने रेड मतलब ब्लड वर्म पढ़ा होगा, स्लज वर्म पढ़ा होगा, इजंट इट? यस सर। ये जो पॉलीकीट ओलिगोकीट है ये उसी फाइलम में आता है, ठीक है ना, ये स्लज वर्म ब्लड वर्म, इसमें आराम से आपको मिग्जोजोआ दिख सकता है, ठीक है। इसीलिए दोज वाटर दैट इज कंटेमिनेटेड विद दिस स्लज इजीली ट्रांसमिट दीज काइंड ऑफ एक्टिनोस्पोर्स एंड दीज एक्टिनोस्पोर्स can infect the other host like mammals or other vertebrates. समझ में आ गया टैपवर्म? अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे देखिए सबसे पहले ये क्या होता है, ये जो आप ये देख रहे हैं ये बायोन्यूक्लिएट और यूनिन्यूक्लिएट, तो हम लोगों ने पहले ही देखा है कि ये जो पहला स्टेज होगा यहाँ पे या तो एक सिंगल न्यूक्लियस हो सकता है या डबल न्यूक्लियस हो सकता है, ठीक है। देन ये क्या करेंगे, ये सिंपली अब इस न्यूक्लियस में इनका within these membrane they divide, ठीक है, they proliferate, they divide, ये जो nucleus होता है इस nucleus का division होता है। आप जब यदि दो nucleus देख रहे हैं, एक आप देख रहे हैं colored और एक देख रहे हैं blank, ये जानबूझ करके मैंने बनाया, या फिर आप देख सकते हैं this picture has been taken from the PTKU, the fish disease volume 1, okay. So आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये डेवलपमेंट हो रहा है। वंस द इनफ न्यूक्लिएशन हैपेंस, ओके, जब फ्रेगमेंटेशन इनका हो जाएगा, डिवीजन हो जाएगा, देन ईच सेल, यानी कि ये जो पर्टिकुलर आप देख रहे हो, ये पर्टिकुलर विद इन दीज न्यूक्लियस, ठीक है, इसमें आपके पर्टिकुलर सेल्स बन जाते हैं और उस सेल्स में भी फर्दर एक न्यूक्लियस, यानी यदि बाय न्यूक्लियस है तो बाय, यदि यूनि है तो यूनि, ठीक है। फर्दर इन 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 केस ऑफ
यू सी दिस इज द ए इज द बायन्यूक्लिएट और यूनिन्यूक्लिएट कंडीशन, बी इज द मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन वेयर द मल्टी देर आर वेरियस नंबर ऑफ न्यूक्लियस यू कैन सी, एंड दिस इज द सी वेयर द प्लाज्मोटोमी और प्लाज्मोगोमिक फॉर्म ऑफ बायोन्यूक्लिएट कंडीशन अकर्स. ओके, अब यहां पे प्लाज्मोटोमी में क्या होता है, यहां पे पोर सेल्स बनते हैं, फिर दीज इन केस आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ द सोमेटिक सेल्स, इन केस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ सोमेटिक सेल्स दे अगेन जनरेट इनटू 8 सोमेटिक सेल्स. तो दीज आर द मल्टीपल डिविजन्स दैट टेक्स प्लेस. ओके, अब यहां पर भी एक है, फर्दर दे ग्रो ऑन एंड दिस इज द के यानी कि डेवलपिंग स्टेज ऑफ एक्टिनोस्पोर. हाउ दिस एक्टिनोस्पोर डेवलप्स, सो वंस द सेल डिविजन अकर्स. अब यहां पे ये जो एक्टिनोस्पोर्स होते हैं दीज आर द डिप्लॉयड नंबर्स, सो दिस इज द हैप्लॉयड. एक्टिनोस्पोर्स होते हैं ना, ये हैप्लॉयड होता है. ठीक है, अब यहाँ पे फर्दर क्या होता है, डेवलपिंग स्टेज करने के बाद कंप्लीट मॉर्फोलॉजी जो वो चेंज हो जाती है और फर्दर ये जो मेम्ब्रेन होता है वो ब्रेक होगा और ये आपके निकल गए. और यहाँ पे ऐसा कैसा लग रहा है, जस्ट लाइक अ एंकर, जो एंकर आप देखते होगे ना, ये एंकर टाइप का दिख रहा है. ठीक है, तो इस तरीके से इसी को हम लोग बोलते हैं ट्राई एक्टिनोस्पोर्स. मीन्स हैविंग ट्राई एक्टिनोस्पोर्स कहने का क्या मतलब है, इसमें आप जो एक्टिनोस्पोर्स है ये ट्राई पार्टोइड्स आप देख सकते हो. तो ये सी, अब यहाँ पे क्या होता है, ये एक्टिनोस्पोर्स कैसे डिवाइड करते हैं, कैसे, सबसे पहले ये फिश में इन्वेंट करेंगे किसी पर्टिकुलर टिश्यू में, उस टिश्यू में जा करके अब ये फर्दर डेवलपमेंट होता है और ये फिर जो न्यूक्लिएशन होगा इसमें, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डेवलपमेंट, फिर न्यूक्लियस डेवलपमेंट, फिर फर्दर स्पोरोप्लाज्म, देन पोलर फिलामेंट, पोलर कैप्सूल्स डेवलपमेंट, एंड फर्दर दे विल बी रिलीज्ड. ओके, they will be released as a mixosome. Final क्या है, ये basically आपको यहाँ पे अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा. ये जो ectosporian stages है, ये क्या होता है, ये infect के cell में, ठीक है, तो ये plasmodium, इसी को plasmodium बोलते हैं, plasmodium vivax. This is the very small, जैसे blood में आराम से चला जाता है ना plasmodium, तो ये plasmodium जो होता है ना, ये easily, these are the स्पोरोप्लाज्म बेसिकली, एंड दे कैन इजीली क्रॉस द सेल्यूलर बैरियर. ठीक है, जो परमिएबल जो मेम्ब्रेन्स होते हैं वो इजीली पास आउट कर सकते हैं. जब पास इन कर गए सेल्स में, वहां पे ये प्लाज्मोडियम ग्रोज होने लग गए, वहां फर्दर डिवीजन हुआ. ठीक है, और यहाँ पे फर्दर आपका जैसे बॉडी कैविटी में गए, वहां पे स्पोर फॉर्मेशन करना शुरू कर दिया. ठीक है, स्पोर फॉर्मेशन किस लिए होता है, आपको पता होना चाहिए स्पोर फॉर्मेशन का करने का क्या मतलब. दिस इज द प्रोटेक्टिव स्ट्रेटेजी, दिस इज द डिफेंसिव स्ट्रेटेजी ऑफ पैरासाइट टू डिफेंड देमसेल्व्स. ठीक है, तो यहाँ पे स्पोर फॉर्मेशन होना शुरू हो गया एंड दिस इज द कंप्लीट मैच्योर मिक्सोजोम्स. अब ये मैच्योर स्पोर्स क्या होंगे, मैच्योर स्पोर्स रिलीज होता है और फर्दर जब मैच्योर स्पोर्स रिलीज होंगे, ये विद द हेल्प ऑफ दिस पोलर फिलामेंट्स दे these sporoplasm is get injected in these intermediate host oligoket bonds and further the development till actinosporian stage occurs. Once actinosporian stage happens, these actinosporians further get entered into phase host. Clear? तो ये समझ में याद आना चाहिए कि what is the infective stage of fish, what is the infective stage of mixosporian in case of fish or vertebrates, this is the actinosporian stage. Clear? ठीक है, तो यही था life cycle. Diagnosis हम कैसे करेंगे, diagnosis करने के लिए morphological characteristics क्या है, क्या क्या criteria है, तो smear preparation कैसे करना है, histological sections बनाने है, क्योंकि ये tissue को invade करता है, तो histological sections जो cavity है वहां पे देखना है, scanning electron microscopy क्या है. ठीक है, फेज कॉन्ट्रास्ट माइक्रोस्कोपी से हम उस देख सकते हैं कि मतलब रियली इज देयर एनी काइंड ऑफ मिक्सोस्पोर इज देयर और नॉट. जिम्सा स्टेनिंग से आप इसको स्टेन करके देख सकते हैं. यू सी देयर आर वेरियस मिक्सोस्पोर्स, यू कैन ऑब्जर्व इट. यू सी दीज आर द पोलर कैप्सूल यू आर लुकिंग इन टू, यू कैन लुक इन टू इट.
ये देखिए, ये भी स्पोर फॉर्मेशन है, बट दिस इज द डेवलपमेंटल स्टेज वेयर द मल्टी न्यूक्लिएशन अकर्स। ओके, यहाँ पे ये फ्री फॉर्म है, आप देखो ये सब जितने भी आपके जो क्या बोलते हैं ब्लड है या कोई बॉडी फ्लूड है उसमें आप इजीली देख सकते हो, इस तरीके के आप माइक्रोस्पोरस देख सकते हैं। प्रोलिफरेटिव गिल्ड डिजीज किससे होता है? ये होता है टेट्रा कैप्सुलर ब्रायोसोल्मोने से, ठीक है, टेट्रा कैप्सुलॉइड्स ब्रायोसोल्मोने, इसी को प्रोलिफरेटिव गिल्ड डिजीज भी बोलते हैं। गिल्ड डिजीज ये बेसिकली चैनल कैट फिश में, अभी यहाँ पर भी बहुत सारे स्पीसीज में है, ये टेट्रा कैप्सुला है बट नॉट सालमोनिड्स, द स्पीसीज में भी डिफरेंट।